जस्सू बकरी को बॉक्सिंग करते देख कुत्तों की तरह शरीफ बनने का नाटक करने लगता है। तभी बेटी चोद जस्सू वहां रखे ड्रम को बाहर जाकर रख देता है और उसमें बॉक्सिंग करने लगता है। अरे बाप रे, अब ये भड़वे जस्सू को क्या हुआ? तभी गांव का सबसे फेमस कल्लू बॉक्सर वहां आ रहा होता है। उसे देखकर तीनों दोस्त प्लान बनाने लगते हैं। अरे बॉक्सर भैया, अगर आप उस बकरी को पकड़ लिए तो आपको लजीज बिरयानी खाने को मिलेगी। तभी कल्लू बॉक्सर बकरी को देखकर चौंक जाता है। डर के मारे कल्लू बॉक्सर उल्टी बॉक्सिंग करते हुए वहां से पीछे भाग जाता है। अरे बाप रे, वो साला तो डर के मारे भाग गया। अरे भागो रे, वो पागल बकरी फिर से आ गया।